जिसका 2 लाख रुपए तक का जो स्वास्थ्य था वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट उनको इलाज मिलता था। आज 5 लाख रुपए तक का जो आयुष्मान की योजना है, आप किसी भी अस्पताल में जाकर के देखिए, लोग एडमिट है, जॉली ग्रांट में पड़ते, सिटी स्कैन मशीन कराती, खून में रेफर सेंटर बन गया है, कोरोनेशन में मशीनें नहीं होंगी, इंद्रेश में जो है कोई जो हम वहाँ पर मिलने नहीं देते हैं तमाम तरीके से। उसके अलावा जो है वहाँ पर जाएंगे, जब आप देखेंगे तो उसके बाद में आयुष्मान पर कोई उन्होंने वो नहीं दे रखी। जब आपके सारी जांचें बाहर से हो गई, 10-10, 20-20, 50-50 हज़ार, लाख रुपए की जांचें बाहर से करवा ले रहे हैं, उसके बाद आप उसको क्या लाभ दे रहे हैं? अरे बेड की कीमत तो 500-700 हज़ार रुपये होती है, मैम तो जांचें होती है जिसपे आयुष्मान पर लाभ मिलना चाहिए, वो कोई लाभ नहीं मिल रहा है। हम जिलाधिकारी महोदय से आप वार्तालाप करेंगे कि आयुष्मान पर आपने कितनी रेड करी, आयुष्मान पर आपने कितने अस्पतालों में रेड करी, आयुष्मान पर आपने अपने प्रशासनिक कितने लोगों को भेजा, आयुष्मान पर आपकी दायित्व क्या है? सरकारी अस्पताल बाहर से दवाइयाँ लिख रहे हैं, उन पर आपने क्या कार्रवाई करी? सरकारी अस्पताल रेफर सेंटर बन चुके, उस पर आपने क्या कार्रवाई करी? या तमाम जो सरकारी अस्पताल है वहाँ पर डॉक्टरों का व्यवहार जो मरीजों के प्रति सही नहीं है, उस पर आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं? ये बातें काफी हद तक लोगों की भी समझ में आ रही है, आप इसी तरह के फोन कॉल हाँ बिल्कुल, मैं अभी 3 दिन पहले इंद्रेश में देख रहा था कि 3 दिन से पेशेंट एडमिट है, आयुष्मान उन्होंने नहीं लगाया। दूर में अभी हमारी सुनीता सानी ये गए, उन्होंने तमाम डॉक्टरों को कहा एडमिट नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने बाद में 2 दिन बाद रेफर कर दिया। पहले उन्होंने एक जांच लिखी थी, पहले जब तक उनसे सिफारिश नहीं गई, आयुष्मान की नहीं लगाई, जब तक उन्होंने 5 जाँच कराई, और जब उसके बाद उनको बताया गया ये गलत कर रहे हैं, तो उसके बाद उन्होंने जब करा तो केवल 2 जाँच करा आगे जब उन्हें इलाज आयुष्मान पर देना पड़ा या वैसे कम पैसे में देना पड़ा, फ्री में देना पड़ा, या जो भी उनकी वो थी व्यवस्थाएँ थी उस पर हमें काम करना पड़ा, तो वो 5 से 2 पर क्यों आ गए? इस संदर्भ में मैं जो यहाँ पर 2 अस्पताल में भी जाऊँगा और उनसे भी वार्तालाप करूँगा। क्या मामला बदल दिया?